नमस्कार, आदाब। फिर से एक बार कोई नए प्रोडक्ट्स को लेकर आए हैं। आपका दोस्त खान भैया। इस प्रोडक्ट्स को मैं दिखाना चाहता हूँ घुमाकर। हयातीन यूनानी दवा कंपनी का है। मैं कोई कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, पहले तो मैं यूट्यूब को बताना चाहता हूँ। मैं कोई कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ। हयातीन जो मैं पेशेंट को देता हूँ और सही हो जाते हैं, उस विषय पर मैं बात कर रहा हूँ। इसको कहते हैं अक्सिर सुरफा। 10 ग्राम का आता है, कोई 5 ग्राम का भी कहीं मिल जाता है, कहीं 10 ग्राम का। अक्सिर सुरफा 60 रुपये का और ये 120 रुपये का। दाम आगे पीछे होते रहता है, कोई भी कंपनी का ले सकते हैं, लेकिन जो मैंने दिखाई यही लीजिए। अब विषय ये है कि जैसे भी काली खांसी हो, नॉर्मल खांसी हो, बच्चे का खांसी हो, बड़े का खांसी हो, जो जा नहीं रही है, परेशान हो जाते हैं लोग। टेस्ट करवाते हैं, ब्लड टेस्ट से खांसी टेस्ट, थूक, जो भी टेस्ट कराना है सब कराने के बावजूद भी उनको महसूस ठीक होने का नाम ही नहीं लेता है। तो इस विषय पर आपको क्या करना है, गर्म चीज़ का परहेज करना, गर्म चीज़ का इस्तेमाल करना चालू कर दें और साथ में अंडा का थोड़ा इस्तेमाल करना चालू कर दें। और दूसरी बात है कि जो भी आप खाएं गर्म ही खाएं, ठंडा सामान बिल्कुल छोड़ दें। आपको ये अक्सिर सुर्फ मैं घुमा दे रहा हूँ। इसको क्या करना है, मधु के साथ, ये 10 ग्राम का आता है, ओनली 3 दिन का ही है, मैं बता रहा हूँ ड्रॉप। कोई 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन के लिए नहीं, 3 दिन के लिए 1 ग्राम का मात्रा में सुबह शाम दोपहर मधु का साथ आपको चाटना है। खट्टा बिल्कुल बंद, ठीक। दूसरा, ये 2 ढक्कन हयातीन, 2 ढक्कन करके सुबह दोपहर शाम दोनों को साथ में लीजिए और लोगों को बताइए। ये बहुत ही अजमुदा है, लोगों को दे रहा हूँ, प्रॉफिट हो रहा है, इस वजह से मैंने ये वीडियो को डाला है, ठीक। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, थोड़ा शेयर कर दीजिए। फिर से अगर कोई नई जानकारी, अगर आपको किस बीमारी के विषय में जानना हो तो हमें कमेंट्स में डालिए, बताइए। नमस्कार।